जेडी जीप से। आज एक हमारे पास जीप आई है पूरी रिस्टोर होने के लिए, अजमेर से आई है। पूरी गाड़ी रिस्टोर करनी है, इसका सारा पेंट वापस होगा, इसके व्हील टायर सब चेंज होंगे, इसके राउंड शेप के वाइट के टायर लगेंगे और सीटों का प्रोसेस, हुड का पूरा पेंट जॉब सारा नया होगा। वायरिंग वगैरह, स्टीयरिंग सब कुछ मॉडिफाइड करके देंगे पार्टी को।